अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दी होंडा सेंटर। देखने और सुनने वाले तमाम व्यूज़ को खुशामदीद कहता हूँ। टाइम कम होने की वजह से मैं जो वीडियोस हैं वो कम डाल रहा हूँ, लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसी गाड़ी के बारे में जो कि आगे मैं लाइव आपको दिखाता हूँ और डिस्कस करता हूँ। तो अभी मैं घर जा रहा हूँ, मैंने सोचा चलें आपसे कुछ बातें डिस्कस कर लें। एक गाड़ी हमारे पास आई है 2010 मॉडल GLI है, जो कि आगे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। उस गाड़ी में प्रॉब्लम ये आई है कि उस गाड़ी का फ्यूल बहुत ज़्यादा ओवर हो रहा था, स्टार्टिंग ट्रबल थी और गर्म होने के बाद गाड़ी जो है वो बंद हो जाती थी। ठीक है, उसके बाद वापस गाड़ी आधे पौने घंटे के बाद स्टार्ट हो रही थी। तो बातें डिस्कस करने का मकसद ये है कि आपको क्लियर कर दूं कि गाड़ी में प्रॉब्लम क्या थी। बहुत से लोग जो है ना इस मसले से आगाह होंगे, लेकिन ये आज हमारे साथ एक अजीब ड्रामा बना है, जिस वजह से मैंने सोचा आप लोगों से शेयर कर लूँ। गाड़ी में मसला ये था कि उसकी टैंकी में जो फ्यूल टैंक होता है उसमें कचरा बहुत ज़्यादा था और उसमें फ्यूल टैंक में कचरा होने की वजह से उसका फ्यूल पम्प जो था वो कमज़ोर हो गया था। फ्यूल फिल्टर भी जो है वो बंद हो चुका था, जिस वजह से जो फ्यूल का प्रेशर था वो डाउन था और गाड़ी की पिक भी कम थी और पेट्रोल भी ज़्यादा खा रही थी। हमेशा याद रखें, अगर फ्यूल का प्रेशर आपका कम होगा तो वापसी नहीं होगी आपकी फ्यूल की। जितना फ्यूल आएगा वो इंजेक्टर जो है वो स्प्रे कर देगा। समझ गए हैं बात। और सबसे ख़ास बात बता दूं कि जब भी टैंक में आपकी फ्यूल टैंक में अगर कचरा हो और फ्यूल टैंक आप अगर साफ़ करवा लेते हैं और फ्यूल पम्प चेंज कर लेते हैं, फ़िल्टर चेंज कर लेते हैं, तो आप ये क्यों भूल जाते हैं कि फ्यूल जो है वो स्प्रे इंजेक्टर ही कर रहे होते हैं, तो आपके इंजेक्टर भी फॉल्टी हो सकते हैं। तो आज हमारे साथ गाड़ी में हमने इंजेक्टर खोल के चेंज किए हैं, फ्यूल पम्प चेंज किए, तब जाके गाड़ी अपनी जगह पर वापस आई है। समझ गए। सिर्फ आपसे इतनी बात डिस्कस करने की, अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आपके पास आ जाए जिसमें फ्यूल जो है वो बहुत ज़्यादा कचरा हो फ्यूल टैंक में और फ्यूल पम्प कमज़ोर हो जाए, तो इंजेक्टर चेक करना मत भूला करें। इंजेक्टर जो है वो लाजमी चेक किया करें। इंजेक्टर का भी 100% गाड़ी में फॉल्ट होता है और आपकी प्रॉब्लम जो है वो तभी जाके 100% क्लियर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि हमने गाड़ी का फ्यूल पम्प खोला है। मैंने पहले ज़िक्र किया है, गाड़ी 2010 मॉडल GLI है। मतलब 8 मॉडल से लेके आप 14 मॉडल तक की बात कर लें। अभी इसकी फ्यूल पम्प की हालत देखें, बीच में मट्टी फंसी हुई है। फ़िल्टर की हालत देखें, बिल्कुल बंद है और जो जाली फ़िल्टर की होती है वो बिल्कुल बंद है। अभी हम इसमें न्यू फ़िल्टर और फ्यूल पम्प वगैरह लगा रहे हैं, लेकिन उससे पहले हमने इसमें इंजेक्टर चेक किए थे। इंजेक्टर में कचरा होने की वजह से हमें डाउट हुआ कि इसके फ्यूल पम्प में भी इशू होगा। तो पहले भी बहुत से लोगों ने इस गाड़ी को चेक किया हुआ था, ठीक है, तो ये गाड़ी क्लियर नहीं हो रही थी। तो अभी हम इसमें फ्यूल पम्प वगैरह इंस्टॉल कर रहे हैं, सारा कुछ ठीक है। तो वीडियो बनाने का सिर्फ ये मकसद होता है कि आप लोगों को सिर्फ आगाह करना है कि भाई गाड़ी में अगर इस टाइप का मसला आए तो उसको क्लियर कैसे करते हैं। तो आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना मत भूलें। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो स्क्रीन पे या कमेंट सेक्शन में आपको मेरा नंबर शो हो रहा होगा या मेरे चैनल आर्ट पे मेरा नंबर शो हो रहा होता है, तो वहाँ से आप कांटेक्ट करके कोई भी हेल्प चाहिए हो तो आप ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।